بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم سامعين وناظرين جو آیہ مقدسہ کے کلمات میں نے تلاوت کیے اللہ تعالیٰ مجھے اس کا مفہوم صحیح معنوں میں بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جل مجدہ الکریم ارشاد فرماتا ہے یا ایتہا النفس المطمئنہ، اے مطمئن جان اپنے رب کی طرف لوٹ آ، جو تجھ سے راضی ہے اور تو اس سے راضی ہے. اس آیت مبارکہ کا مفہوم جو علماء متصوفین ہیں، تصوف کے علماء ہیں، انہوں نے یہ لکھا ہے کہ اللہ کی ان مقدس ہستیوں کے لیے اس میں حکم ہے جن کو مقام رضا حاصل ہے. تو ان ہستیوں میں سے ایک عظیم ہستی حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ہستی ہے. آپ کی ذات اقدس وہ عظیم ذات ہے جس کو مقام رضا حاصل ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کتب تواریخ میں لکھا ہے کہ 7 محرم الحرام کو جب خاندان نبوت اہل بیت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے مقدس بندوں میں سے، محترم ہستیوں میں سے ایک عظیم ہستی ہیں جن کو مقام رضا حاصل ہے، تو محرم الحرام کی 7 تاریخ کو جب اہل بیت پر پانی کی بندش کی گئی اور یزیدی لشکر میں یہ حکم نامہ جاری کیا گیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں پر پانی کو مکمل طور پر بند کر دیا جائے، کہ فرات کے کنارے پر پہرہ لگا دیا جائے تاکہ وہاں سے ان کو پانی نہ مل سکے، تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھ جو اصحاب اہل بیت میں سے ہیں اور جن کے صبر کی بے پناہ مثالیں ہیں کہ کتنے چھوٹے معصوم بچوں اور بچیوں کے ساتھ اور اپنے خاندان کے ساتھ، اور پانی نہ ہونے کی وجہ سے جو معصوم بچوں کے دلوں پر گزرتی ہے، جنہیں دنیا کے معاملات کا نہیں علم ہوتا، تو کس قدر انہوں نے ان تکالیف کو اور ان مصائب کو برداشت کیا اور صبر کیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ اگر آپ چاہتے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے تو ایک فرات تو کیا پانی کے چشمے جاری ہو جاتے، لیکن ایک طرف دنیا کے احوال اور دنیا کے مصائب دیکھتے تو دوسری طرف اللہ کی رضا کو دیکھتے ہیں کہ مقام رضا کی طرف جو ان کی منزل ہے، جو ان کا مقصود ہے، جو اس کی طرف دیکھتا ہے تو وہ دنیاوی مصائب کو بھول جاتا ہے. صحیح بخاری کی ایک حدیث مبارکہ ہے جس میں شہید کی شان کو بیان کیا گیا ہے کہ شہید جب اللہ کی راہ میں اپنی جان پیش کرتا ہے تو وقت شہادت اگرچہ اس کے جسم پر بے پناہ زخم ہوتے ہیں، اگرچہ اس کے جسم پر تلواروں کے نشانات ہوتے ہیں، خون جاری ہوتا ہے، ظاہری طور پر یوں لگتا ہے کہ یہ بندہ بڑا نہتا ہے، تکلیف میں ہے، کراہ رہا ہے، لیکن
सारी तकालीफ उसको भूल जाती हैं। क्यों? इसलिए कि वक्त शहादत उसको अल्लाह ताला का दीदार नसीब होता है, और अल्लाह के दीदार की उस लज्जत और चाशनी की वजह से वो तमाम तकालीफ को भूल जाता है। बिल्कुल यही कैफियत और यही हाल हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की ज़ात अक़दस में था कि एक तरफ़ तो वो अली असगर की प्यास को देखते हैं और एक तरफ़ मकाम रज़ा को देखते हैं कि अल्लाह की रज़ा का जो आला मर्तबा है और जन्नत में जो जाने की सरदारी का मुकाम है वो भी देख रहे हैं, और दूसरी तरफ अली असगर की प्यास, दूसरी तरफ सकीना की प्यास, छोटे छोटे बच्चों की प्यास, और सब्र की एक ऐसी मिसाल कायम की कि कुरान की तफसीर नज़र आते हैं या अय्युहल्लज़ीन आमनुस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, कि इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो ने सब्र ऐसा किया जो रहती दुनिया तक के लिए मिसाल बन गया, और इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो ने नमाज ऐसी पढ़ी जो रहती दुनिया तक के लिए मिसाल बन गई, अमर हो गई। तो हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो और आपके साथियों पर पानी का बंद करना यजीद का कितना बड़ा जुल्म, यजीद का कितना बड़ा जबर, और वक्त फिरौन का कितना बड़ा ये जबर था कि जिसने मासूम बच्चों की परवाह नहीं की, जिसने मुसाफरों की परवाह नहीं की, और सिर्फ अपनी हुकूमत के गरूर में, अपनी हुकूमत के तकब्बर में, और अपनी हुकूमत को पक्का करने के लिए और उसका जबर लोगों पर मुसल्लत करने के लिए ऐसे काम किए जो दुनिया क़यामत तक उन तक जो है लोग लान तान करते हैं और करते रहेंगे। इसलिए हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो जो सब्र व इस्तकामत का पहाड़ थे और हक की खातिर, अल्लाह की रज़ा की खातिर इस तरह से डटे रहे कि उनके इस अमल से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक याद ताज़ा होती है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक मौका पर हसनैन करीमैन को कहा कि ये मेरे बाप इब्राहीम की मिसल हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से तशबीह दी, और उससे तशबीह से पता चलता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो सब्र और इस्तकामत का बहुत बड़ा कोहे गरां थे, उनका उनकी मिसालें मौजूद हैं कि जिस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जा रहा था, अर्श और फर्श वाले देख रहे थे बारी ताला, आज इस कायनात के अंदर एक ऐसा वाक़या रूनुमा हो रहा है जो अहले फलक ने इससे पहले कभी देखा नहीं, कि जहां हर तरफ शिर्क जारी है, मुशरिकीन तरह तरह के बुत बनाकर सितारा परस्त सितारों की परस्तिश करते हुए, मजूसी आग की पूजा करते हुए नजर आते हैं, तो हर तरफ शिर्क ने डेरे डाले हुए हैं, लेकिन उनके अंदर एक ऐसा बंदा या अल्लाह जो तेरी तौहीद का ऐलान करने वाला है, या अल्लाह जो तेरी उलूहियत का ऐलान कर रहा है, उसको आग में इस तरीके से डाला जा रहा है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस्तकामत पर कम कुर्बान जाएं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शिकवा नहीं किया, किसी से मदद नहीं मांगी, हत्ता कि जिब्राइल अमीन आए, उन्होंने कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कि इब्राहीम मुझे बताओ आपकी कोई मुश्किल हो तो मैं वहाँ जाता हूँ अल्लाह की बारगाह में जहाँ कोई नहीं जाया करता। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जवाब क्या ईमान अफरोज़ जवाब था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसकी बारगाह में तू जाता है वो देख रहा है, वो देख रहा है कि आज इब्राहीम को आग के अंदर जलाया जा रहा है, आज कोई सवाल करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आज तो मैं ख़ुद भी बराह रास्त भी अपनी ज़ुबान से भी नहीं कहूँगा कि या अल्लाह मुझे इससे बचा, इसलिए कि ये मकाम बड़े मकाम के हुसूल का लिए जब इस मकाम पर बंदा फैज़ होता है तो वह अपने हवास को बंद कर लेता है, वो ज़ुबान से दुआ नहीं मांगता, वो अपने हाथ उठाकर दुआ नहीं मांगता, सिर्फ उसके कल्ब का ताल्लुक बारगाह उलूहियत के साथ होता है, अल्लाह की बारगाह से मकाम रज़ा उसके दिल को हासिल हो रहा होता है, और वो मकाम रज़ा के हुसूल के लिए उसका दिल उसके अंदर मसरूफ़ होता है। ऐसी हालत में, ऐसी कैफियत में ये खासान खुदा का मकाम है,
वो देखते हैं अपने रब की तरफ और रब देखता है उनके अमल की तरफ, उनके कल्ब की तरफ, उनके इखलास की तरफ, उनके सिदक की तरफ, उनके अच्छे औसाफ की तरफ कि इस इम्तिहान के अंदर ये मेरा बंदा क्या कहता है, क्या बोलता है, कोई दुआ मांगता है, इल्तिजा करता है तो वापस आता है या मेरी रज़ा के अंदर खुद रफ्ता हो जाता है, इस तरीके से गुम रफ्ता होता है कि उसी के अंदर चला जाता है, उसी के अंदर चला जाता है, उसी के अंदर चला जाता है, ये नहीं देखता कि उसके साथ क्या हो रहा है, ये देखता है कि वो कहाँ जा रहा है। तो जब वो अल्लाह की बारगाह में बड़ा मुकाम हासिल करता है तो दुनिया फिर उसके लिए ये कहती है, यूँ कह लें कि दीन उनके लिए ये कहता है, ये वो लोग हैं जो अल्लाह की बारगाह में सुर्ख रूह हो गए। उसके बाद ये आयत मुबारका, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईन्ना, ऐ पकीज़ा जान, इरजेला रब्बी की रादियतम मर्दिया, अपने रब की तरफ लौट आ, रादियतन मर्दियतन, जिसका मकाम यह है कि वो तुझसे राज़ी है और तू उससे राज़ी है। तो मकाम रज़ा पर फ़ायज़ होने की वजह से हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो ने हर जुल्म को, हर जबर को खिंदा पेशानी के साथ कबूल किया, लेकिन अल्लाह की रज़ा को अपने दामन से जाने नहीं दिया कि उनके प्यासे बच्चे उन्हें नज़र आते हैं, उनके साथ ही हालत प्यास में उनके साथ बैठे हैं, लेकिन उन्हें तलकीन क्या कहते हैं, नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो, अल्लाह के कलाम की तिलावत करो कसर से और अल्लाह ताला की बारगाह से उसकी रज़ा तलब करते रहो। यह हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के आठवीं मुहर्रमुल हराम के दिन का जो अमल है, ये हमें बताता है कि हमें दीन इस्लाम पर इस्तकामत कैसे अख्तियार करनी है, और अगर हमें दीन के रास्ते पर चलते हुए तकालीफ का सामना करना पड़े, परेशानियों का सामना करना पड़े, मसाइब का सामना करना पड़े, तो फिर हमें उन पर घबराना नहीं है, बल्कि अपना तन मन सब कुछ अल्लाह की राह के लिए कुर्बान करने के जज्बे को सलामत रखना होगा, जज्बे को पुख्ता करना होगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है अल्लाह ताला उम्मत मुसलमा को हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की तरह दीन इस्लाम पर इस्तकामत का जज्बा अता फरमाए, दीन इस्लाम के लिए कुर्बानियों वाला जज्बा नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला हमें अहले बैत की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।